हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर एन सिंह। दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग को एक कफ सिरप के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही बेहतरीन आयुर्वेदिक कफ सिरप है। इसको जानने से पहले मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरा कोई इस प्रकार का वीडियो बनता है तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ ये YTM कंपनी का जो है तुलसी सीसी सिरप है। ये बहुत ही अच्छा काम करता है, किसी भी प्रकार की खांसी हो उसमें बहुत अच्छा काम करता है। तो चलिए मैं सबसे पहले आप लोग को बता देता हूँ कि इसमें क्या क्या मिला हुआ है। तो दोस्तों, इसमें हनी मिला हुआ है, तुलसी मिला हुआ है, वसाका मिला हुआ है और भारंगी मिला हुआ है और कंथारी मिला हुआ है और जो है समलता मिला हुआ है। इतने सारे हर्ब्स मिला करके यह जो है तुलसी सीसी जो है बनाया गया है। मैं आप लोग को बता दूं दोस्तों कि किसी को किसी भी प्रकार की खांसी हो, जैसे बहुत ज़्यादा कफ निकलता हो, पीला कफ निकलता हो या पानी की तरह निकलता हो या किसी भी प्रकार का कफ निकलता हो, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करता है। कफ वाली खांसी के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। या किसी को सूखी खांसी हो गई हो, खांसते खांसते उसकी हालत ख़राब हो जाती है, इसको मैं आप लोग बता दूं कि ये इतना बेहतरीन सिरप है कि आपका जो है मात्र 2 खुराक में जो है खांसी को कम कर देता है। इसको चला दीजिए 2 हफ्ते, आपकी खांसी को जड़ से ख़त्म कर देता है। किसी की सूखी खांसी कितनी भी पुरानी हो और खांसते खांसते सांस फूलने लगती है तो उसमें यह तुलसी सीसी बहुत ही अच्छा काम करता है। मैं आप लोग को फिर से बता देता हूँ, ये YTM कंपनी का तुलसी सिरप है। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। किसी को खांसी किसी भी प्रकार की हो या मौसमी खांसी हो, एलर्जिकल खांसी हो, तो कभी कभी किसी को खांसी आती है, कभी कभी नहीं आती है, तो ऐसे में भी अगर कोई है पेशेंट ऐसा, तो ये आयुर्वेदिक का YTM जो है तुलसी सीसी सिरप बनाया है। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। एलर्जिकल खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, सूखी खांसी हो या पुरानी से पुरानी खांसी हो, किसी भी प्रकार की खांसी है, या किसी को टीबी हुआ है और टीबी में भी बहुत ज़्यादा खांसी होती है, अगर टीबी की खांसी में भी अगर इसका प्रयोग करते हैं तो आपकी खांसी 1 हफ्ते में बिल्कुल कंट्रोल कर देगा। ये बिल्कुल गारंटी है, क्योंकि यह नेचुरल तरीके से तैयार किया गया है। इसमें किसी प्रकार का केमिकल नहीं है, इसमें तुलसी की मात्रा है। तो तुलसी, जैसा कि आप जानते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाई जाती है। कहीं भी सूजन होता है गले में या कहीं भी, तो उसको कम कर देता है और सांस लेने में आसानी हो जाती है। तो इन्फेक्शन को भी कम करता है ये तुलसी। तो ये तुलसी सिरप YTM कंपनी का मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। अगर किसी को सूखी खांसी हो या कफ वाली खांसी हो या एलर्जिकल खांसी हो या पुरानी से पुरानी खांसी हो तो तुलसी सीसी चलाए। इसको जो है सुबह दोपहर शाम, अगर ज़्यादा दिन से खांसी है तो सुबह दोपहर शाम 10-10 ml लीजिए और इसको लेने के बाद कुछ देर तक पानी मत पीजिए। अगर पानी पीते हैं तो 10-15 मिनट के बाद जो है गुनगुना पानी पीजिएगा, नहीं तो पानी मत पीजिए, आधे घंटे बाद ही पानी पीजिए। इसको सुबह 10 ml लेना है और दोपहर को 10 ml लेना है और शाम को। आपको देखेंगे 2 दिन में बिल्कुल खांसी ख़त्म हो जाएगी। अगर किसी की नॉर्मल खांसी तो 2 खुराक में ख़त्म कर देगा। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, मैं कोई फर्जी नहीं वीडियो बनाता हूँ। ये 100% आजमाया हुआ। तो किसी को पुरानी खांसी हो, एलर्जिकल हो या तो कफ वाली खांसी हो तो उसमें ये चलाए। सुबह दोपहर शाम चला दे, ज़्यादा दिक्कत है तो सुबह शाम आप चलाएँ 10-10 ml, आपकी खांसी को बिल्कुल नॉर्मल कर देता है। और मैं आप लोग बता दूं कि मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट करना न भूलें। नमस्कार।